ओनली ₹299 में जितना चाहो उतना खाओ। जी हाँ, आज मैं आपको लेके आया हूँ ड्रिंक एंड डाइन बाय द टेरेस पे, जहाँ ओनली ₹299 में आप एंजॉय कर सकते हैं ये अनलिमिटेड बुफे, जिसमें आपको इंडियन, चाइनीज और इटालियन के ढेरों ऑप्शंस मिलते हैं। इस जगह की सबसे खास बात है इसकी एम्बियंस और इसकी वाइब, और यकीन मानिए इतने कम दाम पे जो आपको ये बुफे सर्व किया जाता है ना, ऐसा आपको और कहीं नहीं मिलेगा। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे लंच और डिनर के लिए अपनी फैमिली के साथ आते हैं तो यहाँ पे आपको अला कार्ट मेन्यू पे फ्लैट 50% ऑफ मिलता है इस कार्ड के जरिए, जो कि है फ्री ऑफ कॉस्ट। ऑल्सो दिस प्लेस इज परफेक्ट फॉर फैमिली गेट टुगेदर्स एंड सेलिब्रेशंस। सो देर किस बात की, जल्दी से टैग कर दो जिसके साथ आप ड्रिंक एंड डाइन जाके ये अनलिमिटेड बुफे एंजॉय करने वाले हो। ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को फॉलो करके